रुद्रप्रयाग में आफत की बारिश। केदारनाथ मार्ग पर भारी बारिश के बाद बड़ा हादसा। मलबे और बोल्डर की चपेट में आने से एक रेस्टोरेंट तबाह हो गया। रेस्टोरेंट के अंदर दो लोगों के होने की आशंका जताई गई है। भारी बारिश के चलते केदारनाथ हाईवे 5 जगहों पर बाधित हुआ। फाटा के समीप मलबे और बोल्डर की चपेट में आने से एक रेस्टोरेंट तबाह हो गया है। रेस्टोरेंट के भीतर 2 लोगों के होने की आशंका जताई जा रही है। वहीं बारिश के चलते केदारनाथ हाईवे 5 जगहों पर बाधित रहा है।